ईदकुम मुबारक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मेरा मुदस्सिर। आज आपके लिए ईद स्पेशल चिकन ब्रेड ढाबा कढ़ाई लेकर आई हूं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी आइंदा आने वाली वीडियो देख सकें। ढाबा कढ़ाई में जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं। ये मैंने हाफ़ के जी चिकन ली है। ये 3 अदद टमाटर लिए हैं मैंने, इनको छिलका उतार के मैंने काट लिया है। ये ऑयल जाएगा इसके अंदर, अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा, पिसी हुई लाल मिर्चें जाएंगी, नमक जाएगा, गरम मसाला, ये मोटा मोटा कूटा हुआ ज़ीरा है, काली मिर्चें जाएंगी। ये लेमन पाउडर है, अगर आपके पास नहीं है तो आप लेमन जूस डाल सकते हैं। लेमन पाउडर है, थोड़ी सी क्रीम जाएगी 1 टीस्पून। ये मेथी है सूखी हुई, कसूरी मेथी वो जाएगी, और ये दही है तकरीबन 3 टेबल स्पून। अब मैं पहले क्या करूँगी, ये ऑयल ले लेती हूँ। अब ये मैं देखें 1 प्याली ऑयल डाल रही हूँ इसके अंदर। आखिर में जो है इसमें गार्निश में हरा धनिया, थोड़ी सी अदरक और हरी मिर्चें जाएंगी। बहुत मज़े की बनती है, इसको ट्राई करिएगा। इसी तरीके से ये मटन और बीफ में भी बहुत मज़े की बनती है। ये नमक में आप अपने टेस्ट के मुताबिक इस्तेमाल करिएगा। साथ ही मैं इसमें 2 टीस्पून जो है अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर रही हूँ। अब ये टमाटर शामिल कर रही हूँ।
अब ये देखिए टमाटर थोड़े से मेल्ट होना शुरू हुए, तो मैं अब इसमें ये दही शामिल कर रही हूँ। ये तकरीबन 2 टेबलस्पून है। पिसी हुई लाल मिर्च 1.5 टीस्पून शामिल करूंगी। इसके साथ ही ज़ीरा कुटा हुआ डाल दिया मैंने, 1/2 टीस्पून ज़ीरा। अब इसको डालने के बाद थोड़ा सा भूनेंगे। इसको भूनने के बाद अच्छी तरह से आखिर में इसमें मैं लेमन पाउडर शामिल करूंगी और गरम मसाला डालूंगी। ये लेमन पाउडर डाल रही हूँ मैं इसमें, थोड़ा सा मेथी, सूखी मेथी, कसूरी मेथी डाली है ये। लेमन पेपर 1/2 टीस्पून के बराबर डाला है मैंने। अगर आपके पास नहीं है तो आप लेमन जूस शामिल कर लीजिए। बस अभी हमारी कढ़ाई रेडी है तकरीबन। देर के लिए मैं इसको दम पे रखूँगी, क्योंकि हल्की सी थोड़ा ये अच्छा है गल जाए अंदर तक, इसके टेस्ट चला जाए, मसालों का टेस्ट चला जाए। और मैं बस थोड़ी सी देर के लिए इसको मैं दिखाती हूँ। बस अब हम चेक कर लेते हैं इसको। चिकन गल गया है हमारा। अब इसमें मैं तकरीबन 1 टीस्पून, 1/2 टीस्पून के करीब जो है गरम मसाले का डालूंगी पिसा हुआ। साथ ही इसके 1 टीस्पून क्रीम डालूंगी। इससे बड़ा मज़े का टेस्ट हो जाता है इसका। अब इसमें मैं हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी, और ये अदरक जाएगी इसमें। थोड़ा सा हरा धनिया जाएगा। कितनी जल्दी और कितनी ज़बरदस्त हमारी कढ़ाई तैयार हुई है, कितनी अच्छी ग्रेवी है इसमें। इससे आप रोटी या बॉइल्ड राइस के साथ, हमारे घर में राइस बहुत पसंद करते हैं, मैं बॉइल्ड राइस ज़रूर बनाती हूँ इसके साथ, और घर की चपाती के साथ, नान के साथ ये बड़ी मज़े की लगती है। डन हो गई है अब हमारी कढ़ाई। मैं इसे डिश आउट करके और आपको दिखाती हूँ। हमारी रेड ढाबा कढ़ाई तैयार है, रेडी है बिल्कुल। ये मैंने इसके साथ बॉईल किए हैं नमक डाल के राइस, आपकी मर्ज़ी है। और ये चपाती है इधर की। आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें
और अगर आप इसे ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक लिंक नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पे मौजूद है। अब तक अगर आपने हमारा सवाद किचन का पेज सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली वीडियो मिल सके। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर लाइकिंग सवाद किचन। मुझको और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।